बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो में हम आपको जमाई के आदाब बताएंगे। जब किसी को जमाई आए तो वो अपने हाथ या आस्तीन से मुंह ढांप ले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी को जमाई आए तो अपने मुंह पर हाथ रख ले, क्योंकि जमाई के साथ शैतान दाखिल हो जाता है। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला छींक को पसंद करते हैं और जमाई को नापसंद। लिहाजा जब तुम में से किसी को जमाई आए तो वह तौल मकदूर इसे रोके और हा न करे, क्योंकि ये शैतानी काम है और शैतान इससे खुश होता है।